अस्सलाम वालेकुम जी। जिन लोगों को टीबी का मसला है और फेफड़ों की इन्फेक्शन है, फेफड़ों में स्वेलिंग है, बलगम बहुत ज़्यादा है, खांसी बहुत ज़्यादा है, खुशक खांसी है चाहे बलगम वाली खांसी है, ब्रोंकाइटिस है, फेफड़े सूज गए हैं, कोई भी किसी किस्म का लंग्स इन्फेक्शन है, ठीक है, या तक कि टीबी का पेशेंट है, तो मैं एक उसे मेडिसिन बताता हूँ। किसी भी दवाखाने से जाके ले आए, हमदर्द दवाखाने से, शरबत एजाज, ठीक है, तस्वीर आपकी स्क्रीन पे आ रही है। ये सिर्फ शुगर पेशेंट इस्तेमाल ना करे, बाकी कोई भी यूज़ कर सकता है। कैसे इस्तेमाल करना है, ऊपर तरीका इस्तेमाल दिया होता है, उसको पढ़ के भी कर सकते हैं। इसके ऊपर ढक्कन लगा होता है, एक ढक्कन गर्म पानी में घोल के आप पी लें, ठीक है। और बगैर पानी के अगर पीना चाहें डायरेक्ट तो वो भी ठीक है, उस समय पी सकते हैं, खाने से पहले बाद में जब मर्जी पी सकते हैं। बच्चा बड़ा बूढ़ा कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, नुकसान कोई नहीं है, ठीक है। तो इसको इस्तेमाल करें, अपने टीबी की मेडिसिन साथ खाते रहें, जो इलाज चल रहा है आपका वो चलाएं, इसके साथ आप इसको भी इस्तेमाल करें। इसके अलावा बहुत से और ट्रीटमेंट होते हैं, जो शानदे वगैरह, ये वो जब आप दवाखाने पे जाएंगे वो आपको मुकम्मल गाइड करेंगे, वहाँ कंसल्टेंट भी बैठे होते हैं। लेकिन हमारा जो टॉपिक है वो शरबत एजाज के ऊपर है। ये शरबत एजाज फेफड़ों की स्वेलिंग, बलगम, खांसी, खुशक है चाहे बलगम वाली है, टीबी और फेफड़ों के जुमला अमराज के लिए है, लंग्स के जुमला अमराज के लिए ये काम करता है। इसको इस्तेमाल करें, आपको इससे इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा।